वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा तानिया तारिक। तानिया तारिक बेटा आप रेडी हैं तो आ जाए। यस यस बुक्स दे देगी तानिया तारिक की। यस यस शाबाश शाबाश, आ जाएं आ जाएं आ जाएं बेटा, आ जाएं। वेरी गुड शाबाश। यस तानिया तारिक आपका दूसरा टेस्ट है, शायद टॉप रो है। ठीक है, आपकी स्पीड तो अच्छी आ रही है। बिल पहले आप मुझे बेटा ये बता दें कि कंप्यूटर किसने इन्वेंट किया है? चार्ल्स बेबेज। और कब? 1820 में। शाबाश, ठीक है फिर बैठे हैं। अगर आप रेडी हैं तो किस कंप्यूटर पे बैठेंगे? चलिए जी, फरमाएं, देखते हैं कि तानिया तारिक हमें क्या स्कोर देती है। हाँ नॉर्मल भी भले लिखते हैं, कोई बात नहीं। तानिया तारिक असल में पहले डरी हुई है, तो हम कह रहे हैं कि चलें ये कंप्लीट तो करें ना बोर्ड अपना। जी बाकी बचिए, हाँ इनका कंबाइंड टेस्ट होगा। अब ना ये टेस्ट मुझे कंप्लीट कर लेने दें, फिर बाकी सभी बच्चों से टेस्ट लेते हैं इकट्ठे। बाहर ही दे दें, हाँ हाँ, लेकिन बुक निकाल के रखें। बुक मुझे दिखा दें। नहीं क्वेश्चन नहीं, आप लोगों से नहीं। नहीं नहीं, इकट्ठे आप शुरू करेंगी। अभी थोड़ा सा हम वेट करेंगे। वाले दिन आप हमें लिखवाएंगी भी कि कितना कितना स्कोर आया है, ताकि कोई चार्ट है हमारा, हाँ उस पर भी लिखवा देंगे सभी बच्चे। यस शाबाश बेटा, अभी आप घबरा रही थी, तकरीबन ठीक ही है स्कोर। पासिंग मार्क्स आ चुके हैं। 38 है। अच्छा जी 38 आपका स्कोर है। मिस्टेक्स वगैरह मुझे बताएं। 13 मिस्टेक्स हैं, सारी ठीक ही हैं। आज है जी 26/11/2022। आ जाए बेटा आ जाए, ठीक है शाबाश। आपका स्कोर जो है 30 से ऊपर है, 40 से कम है। थोड़ी सी आप और मेहनत करती, 2 नंबर आप पे और होते तो फिर स्कोर फ़र्क होता, लेकिन अभी भी 15 नंबर ही आपको मिले हैं। टोटल 25 नंबर हैं इसके। ठीक है शाबाश बेटा, आ जाए, ये ले जाएं। ठीक है वेल डन, आप पास कर दो।